यार ये एक ऐसी बोट है जो कि कभी भी पलट नहीं सकती है और अगर आपने इस बोट को गलती से पलटाने की कोशिश की तो भी ये नहीं पलटेगी बल्कि सीधी और हो जाएगी। एक्चुअल में समुद्र की इन खतरनाक लहरों को देखकर हमारे दिमाग में ये ख्याल तो जरूरी आया होगा कि इन खतरनाक समुद्री लहरों से कोई ना कोई नाव तो पलट ही जाती होगी। तो यस ऐसा ही होता है, बट इन सब चीजों को देखते हुए कुछ बोटों को ऐसा भी बनाया जाता है जो कि समुद्र की कितनी भी खतरनाक लहरें हो फिर भी ये बोट्स पलटेगी नहीं, क्योंकि इन बोट्स को कुछ इस तरह से बनाया गया होता है जिसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी काफी ज्यादा लो होता है और ये बोट चारों तरफ से लीकेज प्रूफ होती है जो कि पलटने के बाद भी तैरती रहती है और सीधी हो जाती है। और तो इन बोट्स को खास तौर पर समुद्र में फंसे लोगों को बचाने के लिए बनाया गया। यार वैसे आपका फेवरेट व्हीकल कौन सा है, कमेंट में जरूर बताना।